नमस्कार दोस्तों, पोल्ट्री बिजनेस में आपका स्वागत है। पोल्ट्री बिजनेस या फार्मिंग का ये वीडियो डाला जाता है इस चैनल में। अगर चैनल में नए हैं तो मैं दरख्वास्त करूंगा कि आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ वो आपके पास तुरंत आ जाएँ। दोस्तों, आज मैं जहाँ आया हूँ यहाँ आपको मैं बताना चाहूँगा, ये फार्म दिख रहा है आपको, ये तीन एक ही जगह में तीन चीज़ हो रहा है। चीज़ से बोले तो आपका पोल्ट्री सेट दिख रहा है, इसमें आपको पानी में जो है मछली आपका छोड़ा हुआ है। 40,000 चूजा है आपका, मछली छोड़ा हुआ है पंगस मछली का। और ये जो दिख रहा है बाएं तरफ में एक शेड है, वो शेड में आपको बत्तख पालन आएगा। बत्तख अभी चूजा रखे नहीं, मतलब है नहीं अभी फ़िलहाल के लिए। चलिए अंदर चलते हैं। इसमें दोस्तों एक चीज़ अच्छा खासा आपको मायने रखता है कि इसमें आपको गैस नहीं बनेगा। पोल्ट्री अच्छा मुनाफा दे सकता है। पहला लॉट है, पहले में हम कर रहे हैं तो मालिक से हम बैठ नहीं कर पाए हैं। बाकी जो है अभी देख लेते हैं, आगे जैसे रिजल्ट होगा हम आपको बताते रहेंगे। दोस्तों, मेरा इसका वीडियो का करने का यही मतलब है कि आप लोग अगर ऐसे बिजनेस करते हैं, मान लीजिए कुछ के पूंजी लगा के, तो इस टाइप से कर सकते हैं कि तीनों तरफ से आपको बेनिफिट हो। तीनों तरफ से पैसा है तो चाहिए सर। आप चाहे मुर्गी से कमाएं, या तो मछली से कमाएं, या फिर आप बत्तख से कमाएं। अंडे भी आप बेच सकते हैं। चारों तरफ से आपको पैसा मिलने वाला है अगर इस टाइप से आप कर सकते हैं। इसमें देख लीजिए चूजा कितना मस्त है, इतना अच्छा कि और बोलिए मत। बहुत अच्छा चूजा है, एकदम पूरा 4 दिन का बच्चा है। ठीक से 4 दिन में बहुत अच्छे खासा ये किया हुआ है। इन्वेस्ट जितना करें उतना आपके लिए अच्छा, बहुत अच्छा है। बाकी जो है इन्वेस्ट करने का भी एक जगह होना चाहिए, अच्छा प्लेस होना चाहिए। अगर आप इस टाइप से इन्वेस्ट करते हैं तो आपको सोचते हैं कि एक ना एक साइड से आपको मुनाफा देगा ही देगा। तीनों साइड से है और इसमें गैस वगैरह कुछ होगा नहीं, एकदम बहुत अच्छा ही है अंदर तरफ से। और स्ट्रक्चर्स आपको हम दिखा दें कि किस टाइप से करना है। इसमें आपको 6 फीट का गहराई है, उसमें 6 फीट का गहराई में पानी है, और पानी के बीच में आप ढलाई करके ये उठाया हुआ है। ये देख लीजिए मछली आपको दिख रहा होगा। एक कम से कम 4 इंची का हो गया, 3-4 इंची का हो गया मछली, जो कि 4 लाइन का 5 लाइन का छोड़ा हुआ था। अभी इसमें जो दाना गिर रहा है और जो लेटरिन कर रहा है वो नीचे तरफ जा रहा है और मछली खा रहा है। उसी जगह में 100 फीट में पूरा मछली आया हुआ है 40,000 का करीब। ठीक है दोस्तों, इस हिसाब से आप कुछ भी इन्वेस्ट करें तो इस हिसाब से कर सकते हैं, ना कि आप एक ही साइड से इन्वेस्ट करें और उसमें जितना मुनाफा आए वो आए और नहीं आए तो नहीं आए। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो कि चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।